तो फ्रेंड्स आप सभी का ना एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप पुराने से पुराने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को कैसे बढ़ाइएगा। जी गाइस, अगर आपके पास कोई ऐसा फ़ोन है जिस फ़ोन का ना आवाज़ बहुत ही कम आता है, चाहे उस फ़ोन में कोई भी गाना सुनते वक्त स्पीकर से आवाज़ कम आता है या किसी से कॉल पे बात करते समय यहाँ से आवाज़ कम आता है, और आप ये सोच रहे हैं कि उस फ़ोन में ना हम नया स्पीकर डलवा लें, तो दोस्तों ये बात ना आपका सोचना बिल्कुल गलत है। क्योंकि दोस्तों मोबाइल बनाने वाला मैकेनिक आपको कभी भी ये बात नहीं बताएगा कि आपके फ़ोन में स्पीकर कम आवाज़ देता है तो वो आप अपने फ़ोन के सेटिंग की मदद से बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ ना आपको ध्यान करना है। देखिए, आपके पास चाहे वो कितना भी पुराना फ़ोन क्यों ना हो, अगर उस फ़ोन में नई स्पीकर का आवाज़ और कॉल पे बात करते समय इसका आवाज़ कम आता है ना, तो आप एक सेटिंग से अपने फ़ोन की आवाज़ को ना डीजे की तरह ला सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। जब प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा ना, तो आपको सिंपल यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे लिख देना है साउंड। ये लिखकर आपको यहाँ पे साउंड और यहाँ पे लिख देना है बूस्ट। ये लिखकर आपको यहाँ से सर्च करना है, तो आपके यहाँ पे प्ले स्टोर में भर भर का एप्लीकेशन आएगा साउंड बूस्ट का। तो आपको क्या करना है, ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। ये जैसे आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा, देन इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, बैक कर देना है। अब देखिए, आपको क्या करना है, सिर्फ अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को डीजे की तरह बूस्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वाले यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन है ना, इसको कोई भी अप डाउन कर लीजिएगा। इस तरह से आपके फ़ोन में सेटिंग आएगा, थ्री लाइन पे टच कीजिएगा, देन सेटिंग में चले जाएगा। सेटिंग में जाने तो थ्री लाइन पे टच कीजिएगा, यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम बूस्ट है जिस पर टच कीजिएगा। आप ये देखिए, ये फुल आएगा, फिर भी आपको फ़ोन का आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो अब क्या करना है, जो एप्लीकेशन आप इंस्टॉल किए हैं उसको ओपन कर लेना है। गाइस, इसको ओपन करना है तो उसे अलाउ करना है। देखिए, ये फुल है, आवाज़ नहीं आ रहा है। सेटिंग में चले जाएगा, सेटिंग में जाने दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग और आएगा, इस सेटिंग में जाएगा, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, जिस पर आप क्लिक कीजिएगा। ये देखिए, मेरे फ़ोन का आवाज़ सारा चीज़ बूस्ट करने के बाद भी 60% है, तो खाक आपके स्पीकर से आवाज़ देगा। तो आपको अपने फ़ोन की आवाज़ को डीजे की तरह बूस्ट करना है ना, तो आपको यहाँ पे 100% डाल देना है। 100% जैसे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को डाल दीजिएगा ना, परसेंटेज को, देन उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन से कोई भी गाना सुनिएगा या किसी से बात कीजिएगा ना, तो आपके फ़ोन का जो आवाज़ आएगा ना, वो बिल्कुल डीजे की तरह आवाज़ आएगा। ठीक है, तो आप अपने फ़ोन में स्पीकर चेंज कराने से पहले ये सेटिंग करके देखिए। और दोस्तों ये ना आप कहीं भी रहिएगा ना, आवाज़ कम बेस करना रहेगा तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में ही दिया हुआ रहता है, आप यहीं से आवाज़ कम बेस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छा ट्रिक है। अगर आपके फ़ोन का आवाज़ कम है तो इस ट्रिक की मदद से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।